दोस्तों ये शॉर्ट में आपको मैं बता रहा हूँ आईडीएफसी बैंक का फर्स्ट मिलेनिया क्रेडिट कार्ड के बारे में। देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये एक बॉक्स में आता है। इसको हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप इसको ओपन करोगे ये 3 पेज में बढ़ जाता है। तो पहले पेज में इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है कि क्या है, कौन सा कार्ड है, फर्स्ट मिलेनिया क्रेडिट कार्ड। फिर यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा कार्ड है, कुछ इस तरीके का स्टाइलिश, काफ़ी फैंसी देखने को मिलता है, जिसपे आपका नाम वगैरह प्रिंट हुआ रहता है। और तीसरा जो भाग है उसमें आपको इसके स्टेप्स बताए जाते हैं, कैसे इसको एक्टिवेट कर सकते हो, पिन वगैरह सेटअप कर सकते हो। तो ये कार्ड है। ये कार्ड अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक है, आप अप्लाई करोगे तो आपको 500 रुपये का बेनिफिट भी मिल जाएगा अगर आप 90 डेज़ के अंदर इसमें 15,000 का स्पेंडिंग करते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्रेस द बेल आइकन। फाइनली गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।